150 साल बाद आज जहां आसमान में अनोखी घटना घटने जा रही है, वहीं उससे कुछ घंटों पहले आए भूकंप ने कई देशों को हिला दिया। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर 6.2 नापी गई। ज्योतिषों की माने तो इस भूकंप का सीधा संबंध चंद्र ग्रहण से है। ज्योतिष में ग्रहण को अशुभ और हानिकारक माना जाता है, जिसकी वजह से भूकंप और दूसरी तरह की प्राकृतिक आपदाएं आती हैं। हालांकि वैज्ञानिक दृष्टि से भूकंप टेक्टोनिक प्लेटों के आपस में टकराने के कारण होते हैं और भूकंप से ही सुनामी का जन्म होता है। वहीं ज्योतिषियों का मानना है कि ये प्लेटें ग्रहों के प्रभाववश खिसकती हैं और टकराती हैं। भूकंप की तीव्रता प्लेटों पर पड़ने वाले ग्रहों के प्रभाव पर निर्भर करती है।